Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, class 10. Welcome back to another lecture of computer science. This time we are moving a bit forward from chapter number 1. Previously humne ek hi topic usse cover kiya with a little bit details. So we are basically studying the chapter programming techniques, and we are on the topic which was about defining a problem and analyzing a problem. We have seen two different problems where we have analyzed them. Analyzing means finding ways or assessing the problem and finding gathering as much as information to solve the problem. So let's continue where we left. We have defined the problem, we have analyzed the problem. Okay, now we are going to plan the solution. Remember, we had two problems. One was generic problem and the other one was numeric. In general problem, there was a customer and she was unhappy from the product she bought online or whatever the source she used to buy purchase that product. And the other problem was to calculate the average marks of a student. So we have analyzed both of those problems in the previous lecture. And today we are going to plan a solution for them, and we will see how we can implement that solution. So planning a solution means creating a step-by-step procedure to solve a problem. It is basically the most creative step of problem solving, where you are about to end the problem basically. So we have to divide the solution जो हमने analyzation में define किया कि इस चीज़ का ये solution होगा, उसको हम step by step जो है वो solution के अंदर divide करते हैं. जो भी हमारे पास सोल्यूशन आया उसको हमने स्टेप्स में डिवाइड किया और उसको हम एक प्रॉपर ऑर्डर में हम अरेंज कर लेते हैं, लाइक व्हाट स्टेप टू फॉलो फर्स्ट, व्हाट स्टेप टू फॉलो नेक्स्ट एंड व्हाट टू फॉलो एट लास्ट. ठीक है, हमने प्रॉब्लम को एनालाइज कर लिया, उसका सोल्यूशन हमने डिफाइन कर लिया. अब सोल्यूशन को प्लान कर रहे हैं कि उस सोल्यूशन को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे, कि कौन कौन से स्टेप्स होंगे उस सोल्यूशन में, कौन सा स्टेप जो है वो हम पहले जो है वो एग्जीक्यूट करेंगे. So this is the planning for you, which is done after analyzing. तो हम उसी मसले को लेके चलते हैं कि जो unhappy customer था जिसने एक product ली, उसको हमने analyze किया था कि वो जो है वो अपने पास वो पहले ये सोचे कि उसने क्या हासिल करना है, उसके बाद वो अपने आप को discussion के लिए prepare करे, उसके बाद वो एक तरीका का ढूंढे company को complain करने का, either वो online करती है या वो उस market के अंदर जाके उस store के अंदर जाके उनको complain करती है. So let's move forward with the same example. इसका हम जो है वो solution देखते हैं कि किस तरीके से जो है वो प्लान करते हैं. सबसे पहले जो है जो भी वो प्रॉब्लम था उसके सोल्यूशन का पहला स्टेप ये है कि टॉक टू द राइट पर्सन. जो हमें पता हो कि जिसके पास राइट है इस तरीके की कंप्लेंट्स को डील करने का, जो कि मोस्टली उस कंपनी का या स्टोर का या मैनेजर होता है. ठीक है, जिसके पास ये एबिलिटी होती है कि वो उस मसले को रिजॉल्व कर ले. मैंने अगर एक ऑनलाइन चीज़ ऑर्डर की थी और जो मैंने चीज़ ऑर्डर की थी वो नहीं आई, उसकी जगह कुछ और ऑर्डर आ गया है, तो मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ, ऑब्वियसली आई एम अनहैप्पी. तो अब इस मसले को मैंने सॉल्व तो करना है, तो उस मसले को मैंने एनालाइज कर लिया था कि मैंने क्या स्टेप्स करने हैं. अब उसके सोल्यूशन के ऊपर जब मैं जा रही हूँ, तो द फर्स्ट स्टेप इज टू द टॉक टू द राइट पर्सन. ये नहीं कि मैं वहाँ के किसी सेल्स पर्सन के साथ जाके बात कर लूँ, उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं होगी उसको डील करने की. द मैनेजर इज द राइट पर्सन टू डील टू सॉल्व दैट इशू. So first step is talk to the right person. Second one, focus on talking about the problem with the product or service. जो आपने चीज़ ऑर्डर की उसके साथ जो मसला है, you must focus on them. You must focus on that problem. बजाय इसके कि आप उस बंदे के साथ कोई और इशू में उलझ पड़े. आपने ऑर्डर किया था, आपने बास्केट ऑर्डर की थी, आपके पास फुटबॉल आ गया, तो आप अपना मसला यही बताएंगे, भाई कि मैंने बास्केट ऑर्डर की थी, मेरे पास फुटबॉल आ गया है, so I'm not happy. Football is not of my need. Right? Third one, stay calm and reasonable. You must talk politely. बेशक आपके साथ गलत हुआ है, आपसे पैसे ले लिए गए हैं, आपका ऑर्डर कुछ और आ गया है, doesn't mean you need to shout on the manager. You doesn't mean कि आप उस बंदे को बचा के चिल्लाना शुरू कर दें just because you are a victim. No, you must talk politely. You must stay calm. You must behave responsibly.
और आपके पास जो जो एविडेंस है कि मैं आप जब ऑर्डर प्लेस कर रहे थे वहां पे प्रोडक्ट कुछ और लिखी हुई थी, जब ऑर्डर आया तो वो कुछ और था, तो जो हमने एविडेंस डिस्कशन के लिए रहा थे एनालाइज में कलेक्ट किए थे, हमारे पास वो एविडेंस मौजूद होने चाहिए सो दैट हम अपनी अपने अपनी साइड को स्ट्रॉन्ग कर सकें. The next one is tell them what outcome you want. आपने उनको अपना मसला बता दिया, मैनेजर से बात कर ली, जो मसला था वो भी बता दिया. अब उन्हें बताना है कि आप क्या चाहते हो. Either you want them to resolve the problem, या आप जो है उनको किसी और स्पेसिफिक सोल्यूशन के लिए कहते हैं कि आप मुझे इसका कोई सोल्यूशन बताएं. आप अब क्या चाह रहे हैं कि अब आपका मसला हल हो, वो किसी भी तरीके से हल हो सकता है कि आपको रिफंड कर दिया जाए या आपको रिप्लेस कर दिया जाए या आपको उसकी जगह कंपनसेशन में कुछ और साथ दे दिया जाए. तो जो चीज़ आप चाह रहे हैं, नाउ इट्स टाइम टू टेल देम व्हाट डू यू नीड. एक्सपेक्ट क्वेश्चन, you must expect some questions from them after telling them what did you want. wo kya ho sakta hai ki wo aap se mazid details mein ho sakta hai ki aap galat bhi keh rahe ho. kuch log aise bhi to karte hain ki wo information ko forge karke ya galat tarike galat andaaz jo hai wo galat yani keh rahe hote hain, to is wajah se wo aapko mazid investigate kar sakte hain. so if you are on right, you must have the exact the precise answer to them to those questions. Ask to speak with someone else if you are not happy with the way the conversation is going. Is it okay to walk away and come back later or follow up in the writing? ये दफा ऐसा होता है कि आप मैनेजर को कंप्लेन करो और वो मैनेजर आपके पास जो है वो उसकी टोन सपोज डिफरेंट हो गई है, वो आपसे सही तरीके से बात नहीं कर रहा या आप और वो किसी बात पे आपने आर्ग्यू कर दिया है. सो यू मस्ट चेंज द पर्सन. आप जो है वो किसी और बंदे से बात कर लें या आप जो है वो किसी और दिन आके बात कर लें कि आपका भी मूड थोड़ा डिफरेंट है, उस बंदे का भी मूड थोड़ा डिफरेंट है. तो बजाय इसके कि इशू रिजॉल्व तो वो ये ना हो कि इशू जो है वो और बढ़ता जाए, आप वो उधर लड़ झगड़ के आ जाए. दिस मस्ट नॉट बी डन. ठीक है, अगर आपके उस बंदे के साथ नहीं वो आपकी प्रॉब्लम को सही तरीके से अंडरस्टैंड कर ला, यू मस्ट नीड टू टॉक टू सम अदर रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम द सेम स्टोर. Right? Listen to their response. Ask for time to consider if you need to. अब आपने उनको सारी बात बता दी, ठीक है? अब वो आपको एक सलूशन बता रहे हैं. लेट्स सपोज वो कहते हैं, मैडम हम रिफंड नहीं कर सकते, हम ये करते हैं कि आपको अच्छा आप जो ने जो चीज मंगवाई थी वही हम आपको भेज देते हैं विद द गुड कंडीशन. तो यू मस्ट टेक टाइम. अगर आप फौरन एग्री नहीं हो रहे, यू आर if this their decision is bothering you, then you can take some time to rethink over this their suggestion. तो अगर आप थोड़ा टाइम लेके सोचेंगे और आप जाते हैं कि ठीक है जी मुझे रिफंड कर दें या मुझे कंपनसेट कर दें जो जैसा आप चाह रहे हैं, सो दिस इज हाउ द प्रॉब्लम विल लाइकली बी ओवर इन सम टाइम. सो दिस इज हाउ वी हैव प्लान. अब अगर हम इन स्टेप्स को आगे पीछे कर दें, ठीक है, कि हम पहले जाके उसे बता दें कि मुझे ये चाहिए, उस बंदे को पता ही ना हो कि भाई प्रॉब्लम क्या है या इस बंदी को इशू क्या आया है, क्या प्रोडक्ट थी. सो दिस वोंट वर्क दैट वे. यू हैव टू डिफाइन दिस स्टेप्स और उनको सीक्वेंस के साथ लेके चलना है फ्रॉम फर्स्ट टू द लास्ट. ओके, कंसीडरिंग द सेम प्रॉब्लम, पिछली जो डिस्कशन थी उसमें तो हमने अपनी बात की. नाउ वी आर फॉलोइंग देयर रिस्पॉन्स कि उनका हमें क्या रिस्पॉन्स मिलता है. अब हम देखेंगे कि उनके रिस्पॉन्स से क्या मेरा मसला हल हो रहा है, क्या वो रीजनेबल है. ऐसा तो नहीं कि मुझे मजीद नुकसान हो रहा है. फिर आप ये देखते हैं कि आपने जो इतनी एफर्ट पुट की, लेट्स सपोज आप घर से उठ के गए, उनका जो मार्केट थी वो लेट्स सपोज काफी दूर थी, किसी और दूसरे सिटी में थी, आप वहां जाके कंप्लेन करें, आपने इतनी एफर्ट पुट की, तो क्या आपकी एफर्ट का वो कहीं पे फ्रूटफुल है, आपको उसका सलाह मिल रहा है. ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने बॉदर ही नहीं किया, कि उनके पास तो बहुत सारे कस्टमर, उन्होंने आपकी कंप्लेन पे बॉदर ही नहीं किया. सिमिलरली आपके पास थर्ड वन क्या है, बेस्ड ऑन व्हाट यू नो ऑफ योर राइट्स, कि आपको एज अ कस्टमर अपने राइट्स पता हैं, तो यू थिंक यू हैव अ सॉलिड बेसिस टू टेक द मैटर फर्दर. कि आप अगर उनका रिस्पॉन्स लेट्स सपोज सेटिस्फेक्ट्री नहीं है, तो आप इस मसले को मजीद आगे कंटिन्यू करना चाह रहे हैं, आपको लगता है कि आगे भी जाके आपका ये मसला हल हो जाएगा. सो दीज आर द अदर पॉइंट्स वी मस्ट कंसीडर फॉलोइंग देयर रिस्पॉन्स. ओके, कमिंग बैक टू द सेकंड प्रॉब्लम व्हिच वाज व्हाट, व्हिच वाज टू फाइंड द एवरेज मार्क्स ऑफ द स्टूडेंट. सो वी हैव टू प्लान द सॉल्यूशन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल collect, we will add, analyze में हमने ये बात कर ली थी कि subjects के marks collect किए, number of subjects collect किए और formula collect किया. solution में अब हम क्या कर रहे हैं, हमने उन subjects के marks को सबको आपस में
ऐड कर दिया, और उस स्टेप के बाद हम क्या कर रहे हैं कि टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स से उससे हमने टोटल जो सम आ गया था उसको डिवाइड कर लिया. सो दिस इज हाउ आवर न्यूमेरिक प्रॉब्लम और प्रॉब्लम ऑफ फाइंडिंग एवरेज मार्क्स ऑफ अ स्टूडेंट हैज बीन रिजॉल्वड. कैंडिड सॉल्यूशन, व्हाट अ कैंडिड सॉल्यूशन इज, किसी भी प्रॉब्लम के लिए जो हमारे पास तमाम पॉसिबल सॉल्यूशन आ जाते हैं, जो कि वो तमाम सॉल्यूशन उस प्रॉब्लम का हल ही बता रहे हैं हर लिहाज से, कि अगर हमारे पास एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए पांच तरीके आ गए और पांचों तरीके से वो प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, सो दोज ऑल सॉल्यूशन आर कॉल्ड कैंडिड. ठीक है, अगर आपके पास जो है वो कोई भी एक मसला है, उस मसले को हल करने के लिए तीन से चार आपके पास सॉल्यूशन आ गए हैं, सो these all or candidate solution या आपके पास candidate solution कहलाते हैं. आपके पास क्या होता है, candidate solution के लिए भी programmer को multiple methods देखने पड़ते हैं, जिसके बाद उसके पास जो है multiple methods से एक problem को देखता है. देखो, एक problem को आप different approach के साथ सोचो कि तभी उसके different जो है वो solutions आएंगे. एक problem को एक ही तरह से सोचते रहोगे, हो सकता है कि आपको एक ही प्लस solution ना मिले. So you have to think, consider that problem in a very different way to find different solutions for that. So कंप्यूटर के अंदर भी जब प्रोग्रामिंग की जाती है तो प्रोग्रामर उस मसले को क्या करते हैं, डिफरेंट एस्पेक्ट से सोचता है कि ये काम इस तरीके से भी हो सकता है, इस तरीके से भी हो सकता है और इस तरीके से भी हो सकता है. सो दिस काइंड ऑफ सॉल्यूशंस आर कॉल्ड कैंडिडेट सॉल्यूशन. जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है कि जो पहला मसला था अनहैप्पी कस्टमर वाला, उसके तीन पॉसिबल सॉल्यूशन हो सकते थे. पहला ये कि कस्टमर जो है, जो मैं हूँ वो मैं क्या करूँ कि मैं कंपनी को विजिट करके कंप्लेन करूँ. कंप्लेन करने के जो मैथड्स हम उसकी बात करें, पहला ये कि मैं कंपनी को के अंदर कंपनी जाके मैं उसको कंप्लेन करूं. दूसरा क्या हो सकता है कि जो कोरियर सर्विस थी, लेट्स सपोज मेरे पास PCS आया था या लैपटॉप वाले आए थे जिसने मुझे डिलीवर किया था, उनके हाथ जो है वो रिपोर्ट भेजूं कि और उनके हाथ प्रोडक्ट भी वापस भेज दूं. तीसरा क्या तरीका का आ रहा है कि उस कंपनी की जो वेबसाइट है मैं उसके ऊपर जाके जो है वो कंप्लेन रजिस्टर करवाऊँ. So these are three different ways to solve the problem. See, these are three different ways to complain your problem what you are being facing. हमारे पास मसला था अनहैप्पी कस्टमर का, तो पहला ये सोल्यूशन था कि मैं डायरेक्टली उस मार्केट को स्टोर के अंदर जाऊं और मैं कंप्लेन करूं. दूसरा क्या था कि मैंने जिस कोरियर सर्विस, मैंने TCS करवाया है या मैंने कोई और इसलिए किसी कोरियर सर्विस जो है वो यूज़ की है उस ऑर्डर को लेके आने के लिए, तो मैं उसके हाथ को प्रोडक्ट वापस भेज दूँ या मैं क्या करूँ कि उनकी वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन कंप्लेन कर दूँ. सो दीज आर थ्री, तीनों तरीके से एक ही काम हो रहा है, प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो रही है, जो कंप्लेन है वो आपके रजिस्टर हो रही है बाय फॉलोइंग थ्री वेज. सो दीज आर द कैंडिडेट सॉल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम. नाउ तीन सॉल्यूशन आगे, यू विल हैव टू सिलेक्ट द बेस्ट वन. तीनों में से कैसे पता लगेगा विच वन इज द बेस्ट, फॉर दैट यू हैव टू कंसीडर थ्री बेसिक फैक्टर्स. व्हाट आर थ्री बेसिक फैक्टर्स टू सिलेक्ट द बेस्ट सॉल्यूशन, कैसे किस बेस के ऊपर हम बेस्ट सॉल्यूशन को कंसीडर करते हैं. दीज थ्री बेसिक फैक्टर्स आर स्पीड, कॉस्ट एंड कम्प्लेक्सिटी. आपके पास लेट सपोज अगर एक कंप्यूटर के अंदर प्रोग्रामिंग की कोई प्रॉब्लम है, तो उस प्रोग्रामिंग की प्रॉब्लम, उस कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की बात करें, एक प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व करने के आपने तीन चार तरीके ढूंढे हैं, तो आप उन चारों तरीकों को एनालाइज करोगे, एनालाइज करके बेस्ट सोल्यूशन फाइंड आउट करोगे. पहला जो फैक्टर आप कंसिडर करोगे दैट वुड बी स्पीड, कि विच प्रॉब्लम, विच सोल्यूशन इज मोर एफिशियंट, कि इन चारों में से कौन सा सोल्यूशन जो है वो प्रॉब्लम को तेजी से हल कर देगा. ठीक है, जैसे वो अगर हम पिछले प्रॉब्लम की बात करें तो उसके अंदर तो तीन सोल्यूशन थे ना, एक तो आप मार्केट जा उस स्टोर के जाके कंप्लेन करें, दूसरा सोल्यूशन था कि आप कोरियर के थ्रू कंप्लेन भेजें, तीसरा था कि वेबसाइट. तो आई थिंक तो वेबसाइट के थ्रू अगर हम उसकी कंप्लेन दर्ज करवाएं तो दैट वुड बी मोर स्पीडी, दैट सोल्यूशन वुड बी मोर एफिशिएंट. तेजी से आपकी प्रॉब्लम कंप्लेन जो है वो दर्ज होगी है, बजाय इसके कि आप घंटा का ट्रैवल करके जाएं, बजाय इसके कोरियर सर्विस वाला 10 दिन के बाद आपकी कंप्लेन जो है वो कंपनी को भिजवा रहा है. ठीक है, सेकेंड वन इज कॉस्ट, कि जो आपने सिलेक्ट किया है सोल्यूशन वो कहीं ओवर कॉस्ट इफेक्टिव तो नहीं है, वो ओवर बजटेड तो नहीं है. आपने अगर सोचा था कि मैं टैक्सी करके मैं जाती हूँ मार्केट के अंदर और मार्केट में जो उनका स्टोर है वहाँ कंपेन करती हूँ, तो क्या मेरे पास इतने पैसे, अगर मैं 500, मैंने सोचा था कि मेरे आने जाने में 500 लग जाएंगे और लेट्स सपोज दे आर कॉस्टिंग मी मोर देन 500, दे आर कॉस्टिंग मी 2000,
अनजन में कोई और मसला हो जाता है, तो क्या वो मेरे लिए फिजिबल है, क्या मैं इतनी कॉस्ट बेयर कर सकती हूँ? सिमिलरली प्रोग्रामिंग के अंदर जो आपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन सिलेक्ट किया है, उस सोल्यूशन को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपका कितना खर्चा होगा, आपके कितने पैसे लग जाएंगे? क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि वो बहुत ज्यादा कॉस्ट जो है वो बेयर करनी पड़ेगी आपको. सो दिस इज ऑल्सो कंसिडर वाइल सिलेक्टिंग दी बेस्ट सोल्यूशन. स्पीड फास्टेस्ट हो, कॉस्ट कम हो, कॉम्प्लेक्सिटी कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है, बहुत सारी मुझे चीजें तो नहीं उसके अंदर करनी पड़ेंगी. ठीक है, मुझे जो है वो अगर एक प्रोग्राम है तो उसके अंदर ऐसा तो नहीं है कोई कोई 20,000 प्रोग्रामिंग लाइंस लिखी हुई और फिर उसके बाद जो है वो मसला हल होगा, बजाय इसके कि वो प्रोग्रामिंग वो जो मसला है वो 400 लाइंस के साथ भी हल हो सकता है. उसके अंदर बहुत ज्यादा इंस्ट्रक्शन तो नहीं है. कॉम्प्लेक्स तब होता है जब एक काम को करने के लिए आपको कोई 20-30 स्टेप्स से गुजरना पड़े, हालांकि दूसरी साइड पर वही काम 2 स्टेप्स गुजर के भी जो है वो फॉलो हो सकता है. सो दीज आर 3 बेसिक थिंग्स वी हैव टू कंसिडर व्हाइल सिलेक्टिंग दी बेस्ट सोल्यूशन. एफिशिएंट होनी चाहिए स्पीड, कॉस्ट लेस होनी चाहिए और कॉम्प्लेक्सिटी भी हमारे पास लेस होनी चाहिए. सो दैट्स हाउ वी कैन से दिस सोल्यूशन इज बेस्ट फॉर अस. ओके, यहाँ तक हमारे पास डिफाइनिंग, एनालाइजिंग एंड प्लानिंग द सोल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम इज डन. वी आर डन विद 3 फेजेस ऑफ सॉल्विंग अ प्रॉब्लम. नाउ लेट्स मूव टू अनदर टॉपिक. इसकी हम आज इंट्रोडक्शन ही पढ़ेंगे एंड आई विल गिव यू अ लिटिल एग्जांपल ऑफ एल्गोरिथम, व्हाट एन एल्गोरिथम इज एंड हाउ डू वी ड्रॉ इट. इट इज अ मेथड, इट इज बेसिकली अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर टू सॉल्व अ प्रॉब्लम. एनी प्रॉब्लम दैट शुड बी सॉल्व, उसको कोई भी मसला है, ठीक है, अगर हमने उसको प्रोग्रामिंग के अंदर, अब हम प्रोग्रामिंग पे आ गए, अब हम रियल लाइफ वाली एग्जाम्पल से हट गए, नाउ वी आर टॉकिंग प्रिसाइसली अबाउट द प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग की बात कर रहे हैं. तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के अंदर जो भी प्रॉब्लम होता है सबसे पहले क्या किया जाता है, उसका एल्गोरिदम डिफाइन किया जाता है. एल्गोरिदम के अंदर क्या होते हैं, वो सिंपल स्टेप्स होते हैं जो बता रहे होते हैं. एल्गोरिदम बेसिकली इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताता है डायरेक्टली कि ये स्टेप्स फॉलो करेंगे ये प्रॉब्लम हमारे पास सॉल्व हो जाएगा. सो इट इज अ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स टू बी टेकन टू अंडरस्टैंड द टू सॉल्व द प्रॉब्लम. Now we will see the role of algorithm in problem solving. Obviously, it plays an important role in computer programming. Computer programming हमारे पास एक process है जिसके अंदर algorithm को ही coding के अंदर convert किया जाता है. Coding कैसे की जाती है? Using some programming language. के computer program के अंदर अगर हम कोई एक software बनाना चाह रहे हैं, उसका जो भी software किस purpose के लिए हो, software क्या काम करे, उसका algorithm बना लेंगे कि ये software ये काम करेगा, उसको simple instructions के form में लिख लेंगे. इंस्ट्रक्शंस को जब हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करते हुए कोडिंग में कन्वर्ट करेंगे, जैसे आप लोगों ने जो है वो अभी कोडिंग की HTML के अंदर, ठीक है, तो आपके पास लेट सपोज अगर मैंने आपको कोई टास्क दिया था कि बुलेट्स ऐड करें, बुलेट्स के अंदर जो है वो फ्रूट्स वाला काम लिखे और उसका कलर चेंज करें, उसका एल्गोरिदम हम कैसे बनाएंगे? स्टेप वन ये होगा कि आप जो है वो डॉक्यूमेंट क्रिएट करें HTML की. स्टेप टू ये होगा कि उसको नाम वगैरह दें हेड टू टाइटल में. स्टेप थ्री ये होगा कि बुलेट वाला टैग अप्लाई करें. स्टेप फोर क्या होगा? कलर टैग अप्लाई करें. स्टेप फाइव क्या होगा? कंटेंट लिखें. स्टेप सिक्स क्या होगा? वो सारे टैग्स को क्लोज करें. स्टेप सेवन होगा, लेट सपोज जो भी सीक्वेंस के साथ हम चल रहे हैं उसको रन करें, ठीक है. तो फिर ये आपने सोल्यूशन बना लिया, अब उसको प्रोग्रामिंग के थ्रू इम्प्लीमेंट करें. अब आप रियल लाइफ में वो चीज प्रोग्रामिंग की तरह कोडिंग करेंगे. सो दिस इज द एल्गोरिदम फॉर यू. तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के अंदर कोई भी जो प्रॉब्लम है उसको पहले एल्गोरिदम में कन्वर्ट किया जाता है. दिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ डेवलपिंग अ कंप्यूटर प्रोग्राम, देन दैट प्रॉब्लम इज बीइंग सॉल्वड. So this is the role of programming in a problem solving. It obviously plays that much important role because it basically gives you the direction how to code the problem into a programming language. So measuring the efficiency of program algorithm, how efficient it is for our programming language. तो हमारे पास जो है program algorithm जो है वो amount of computational resources भी बताता है कि वो कितने use होंगे, यानी कि computational resources में हमारे पास time आता है, हमारे पास memory आती है, हमारे पास storage space आती है कि हमारे पास ये algorithm इसकी coding होते हुए ये कितना time लेगा, इसको इसके लिए हमें कितनी memory चाहिए होगी, कितनी memory के अंदर ये code हमारे पास save होगा, उसके लिए हमें अलग से कोई स्टोरेज डिवाइसेस तो नहीं परचेज होगी. तो एल्गोरिदम जो है वो हमें ये चीज भी क्लियरली बता देता है. एल्गोरिदम कोई भी लिखा जाता है तो उसके अंदर जो बेसिक हमारे पास मेन फोकस ये होता है कि हमारे पास एफिशिएंसी को मैक्सिमाइज करें और रिसोर्सेज को कम से कम, रिसोर्सेज को यूज कम से कम करें. हमेशा हमारी कोई भी अगर आप रियल लाइफ में भी चीज देखें तो
यही कोशिश होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा फायदा हो और उसमें कम से कम चीजें यूज करते हुए ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। ठीक है, ऐसा ही होता है ना, हम जो है वो इस चीज को फॉलो करते हैं। एल्गोरिथम के अंदर भी यही चीज जो है वो फॉलो होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा हमारी जो है वो एफिशिएंसी हो एल्गोरिथम के अंदर और वो रिसोर्सेज को कम से कम यूज करें। ठीक है, अब प्रॉब्लम जो है वो कितनी जल्दी से हमारे पास जो है कितना फास्टली वो सॉल्व होगा, ये एल्गोरिथम की एफिशिएंसी पे डिपेंड करता है। जितना एफिशिएंट आपके पास एल्गोरिथम होगा, प्रॉब्लम उतनी जल्दी से सॉल्व होगा। अगर आपका एल्गोरिथम ही सही तरीके से डिफाइंड नहीं है, तो यू कैन नॉट सॉल्व द प्रॉब्लम विदाउट मच स्पीड। एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम इज डन टू इम्प्रूव विच वन इज बेटर देन दी अदर। इसी तरीके से जैसे हम डिफरेंट सोल्यूशन प्लान कर लेते हैं प्रॉब्लम का, तो यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम के लिए हम डिफरेंट एल्गोरिथम्स प्लान कर लेंगे। एंड वी विल सिलेक्ट द बेस्ट वन बाय एनालाइजिंग दीज टू एल्गोरिथम्स। किस तरीके से एनालाइज करेंगे कि दोनों एल्गोरिथम में से कौन सा एल्गोरिथम कम कंप्यूटेशनल रिसोर्सेज यूज कर रहा है, कौन से एल्गोरिथम को लिखने के लिए कम टाइम लग रहा है, कौन सा एल्गोरिथम कम मेमोरी ले रहा है, कौन सा एल्गोरिथम के लिए हमें अलग से कोई मेमोरी डिवाइस नहीं परचेज करना पड़ रही, वो एल्गोरिथम हम सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, सो दिस इज हाउ द एनालिसिस इज डन टू सिलेक्ट द बेस्ट एल्गोरिथम। ओके, नाउ लेट्स सी एन एग्जांपल ऑफ एल्गोरिथम, व्हाट एन एल्गोरिथम इज एंड व्हाट इट बेसिकली लुक लाइक। एल्गोरिथम लिखने के लिए आपके पास सबसे पहले प्रॉब्लम होनी चाहिए। प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगी, उसका हम एल्गोरिथम बनाएंगे। अभी मेरे पास प्रॉब्लम स्टेटमेंट है कि मैंने तीन नंबर्स को ऐड करने के लिए एक प्रोग्राम लिखना है। प्रोग्राम के ऊपर तो हम बाद में जाएंगे, पहले हम उसका एल्गोरिथम डिफाइन करेंगे। व्हाट इज एल्गोरिथम? स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। तो हम सबसे पहला स्टेप लेंगे स्टार्ट। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, ऑब्वियसली विदाउट स्टार्टिंग वी कैन नॉट वर्क। पहला स्टेप हो गया स्टार्ट, हमने लिया। दूसरा स्टेप, तीनों नंबर्स का हम सम ले लेंगे। वो तीन नंबर्स कौन से? लेट्स सपोज ए बी सी। ए बी सी के अंदर 10, 20, 30 वैल्यू स्टोर हुई है। तीनों का सम लेंगे। सम कैसे लेंगे? फॉर्मूला लगाएंगे, सम इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी। दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप क्या हो गया? सम को जो है वो डिस्प्ले भी होना चाहिए। सम ले लिया ना, अब उसका रिजल्ट भी 10, 20, 30 ऐड होके उसका रिजल्ट शो हो, उसके बाद हम स्टॉप कर देंगे। सो दिस इज हाउ एल्गोरिथम इज बीइंग प्लान फॉर अ प्रॉब्लम विच सेज ऐड थ्री नंबर्स। हमने क्या किया? स्टार्ट लिया, तीनों नंबर्स को हमने कहा कि ऐड करेंगे। ऐड करने के लिए हमने स्टेटमेंट लिखी, उसके बाद हमने कहा फॉर्मूला लगाए। फॉर्मूला लगाया, उसके अंदर तीनों को ऐड किया, फिर जो उसका रिजल्ट आया हमने उस रिजल्ट को डिस्प्ले किया और हमने स्टॉप कर दिया। सो दिस इज अ सिंपलेस्ट। अब ये आ गया ना एल्गोरिदम। अब अगर हमारे पास जो डेव सी प्लस प्लस आगे प्रोग्रामिंग है उसको यूज करते हुए हम इसका आगे जो है वो प्रोग्राम भी इस तरीके से लिखेंगे। So that's all for today. I just tried to add a bit introduction. तो मैंने सोचा कि example भी add कर दूँ ताकि आप लोगों को समझ आए। All you do is to, all you have to do is कि आप book के अंदर जो algorithms हैं उनको understand करें। बहुत सारी examples, I think more than 17 examples are given there. तो उसके अंदर तमाम step by step procedure है हर problem का। उसके अंदर maximum जितनी आप पढ़ सकते हैं वो पढ़ें। And here comes the best thing of this lecture, which you most of you avoids very beautifully, जो कि आप बिल्कुल भी नहीं करते, बेहतरीन तरीके से नजरअंदाज करते हैं। That is your home task. आपने होम टास्क में क्या करना है कि एल्गोरिथम लिखना है जो तीन नंबर्स का प्रोडक्ट फाइंड आउट करे, ये तीन नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करे। एंड यू हैव टू राइट एन एल्गोरिथम जो कि दो नंबर्स ले, दोनों को कंपेयर करें और बताएं कि कौन सा नंबर जो है वो हमारे पास स्मॉलर है या कौन सा नंबर जो है वो ग्रेटर है। इट्स द सिंपलेस्ट एंड इजीएस्ट टास्क यू कैन डू। आप अपनी मर्जी से कोई भी एल्गोरिथम डिफाइन कर सकते हैं, डजंट मीन कि वो गलत होगा। आपको जो बेस्ट सोल्यूशन पता लगता है कि ये करेंगे तो ये होगा, ये करेंगे तो इससे ये रिजल्ट आएगा, वो आप लिख सकते हैं। सो यू हैव टू अटेम्प्ट दीज टू क्वेश्चन एंड यू विल बी मार्क्ड प्रेजेंट अगेंस्ट योर अगेंस्ट सबमिशन ऑफ योर असाइनमेंट्स, अदरवाइज यू विल बी मार्क्ड एब्सेंट। बेशक आपने लेक्चर देखा है, दैट वोंट काउंट। So that's all for today. I must repeat again that you have to follow the book as well to know these concepts. आपने बुक के अंदर से एल्गोरिथम्स को भी पढ़ना है। That's all for today. We will learn some other new topic in the next class. Have a very good day ahead. Stay blessed and Allah Hafiz class.